Get on my head. Get on my head. Get on my head. देखिए बहुत पुराना गैजेट मिला बनाने के लिए, इसका नाम है इमरजेंसी लाइट। एक ज़माने में बहुत जोर चलता रहा। ओके, आज हम इसको बनाएंगे। इसमें फॉल्ट में आया है कि चार्ज नहीं उठा रहा है एंड जल नहीं रहा है। पार्टी बहुत परेशानी। बटन में देखिए, बटन भी दे रहा है, कोई सुनवाई नहीं हो रहा है। ओके, बटन टिपने से भी नहीं कुछ सुनवाई हो रहा है। ठीक है, हम इसको देखते हैं इसको क्या हालत है। ओके, इसको आज बनाने के सिंबल करते हैं। इसको किस तरह सिंबल किया, इसको खोल दे। इसका ढक्कन का लॉक टूटा हुआ है। इसका बैटरी है, बैटरी इसका निकलने का है। मदरबोर्ड है। इसमें मेरा प्रॉब्लम आया कि इसमें चार्ज का इशू आ रहा है। ओके, इसमें मैं चार्जर लगाते हैं। ओके, देखो चार्जर लगा, एक लीड है, इसमें हम लगा के देखते हैं। चार्ज का इशू इसमें आ रहा है। इसमें चार्ज देंगे। मेरा मल्टीमीटर है, इसको 20 में किए हैं। 20 मल्टीमीटर ले लिए हैं। उसके बाद देख रहे वोल्टेज आ रहा है कि नहीं यहाँ पे बैटरी रोड पे। ओ माय गॉड, नो बैट, वोल्टेज नहीं आ रहा है। मेन सप्लाई आ रहा है कि नहीं देखते हैं हम। प्लग मेरा लगा हुआ है, मेन सप्लाई। मेन सप्लाई देखते हैं। मेन सप्लाई आना चालू हुआ है। 5 वोल्ट। मेन बैटरी में नॉट वोल्ट, कोई वोल्ट नहीं आ रहा है। इसमें जानते हैं यहाँ जंपर लगेगा, देखेंगे दिखा रहा हूँ क्या करने में सॉल्व होगा। अपना सीखना पड़ेगा सबसे पहले बात। सामने से लेके बात, यहाँ से यहाँ पॉजिटिव नहीं पहुँच रहा है। पॉजिटिव को मैंने जंपर मार रहा हूँ। ओके, ये देखिए गाइस, पॉजिटिव मारते ही लाइट आ गया शहर में। ओके, देखिए यहाँ पे वोल्टेज आ रहा है कि नहीं। मेरा बैटरी वैल्यू है, वाह वोल्टेज आ गया। मेरा ये इमरजेंसी लाइट गैजेट बनकर तैयार। चार्ज भी लेगा, काम भी करेगा। बैटरी है, देख लीजिए भैया, इतना बड़ा बैटरी इसमें लगता है। इसको यहाँ डालने का, गैजेट को यहाँ करने का, ऐसे फंसाने का, इसको इस तरह फंसाने का। ओके, हो गया है रेडी। अब हम इसको चार्ज करके देखते हैं चार्ज हो रहा है कि नहीं हो रहा है। चार्ज लगा दें, लाइन भी आ गया यहाँ पे, उसको टिप रहे हैं। वाह, गैजेट बन के तैयार। 1 2 3, एक बंद हो गया। 1 2 3। ओके, चार्ज भी हो रहा है, लाइट भी जल रहा है। ओके, धन्यवाद हमारे वीडियो देखने के लिए। लाइक एंड सब्सक्राइब